हेलो गाइस, देखिए आज हम कहाँ जा रहे हैं, दिखाते हैं आपको। आज कर रहे हैं ट्रेन में सफ़र। तीनों बहन ओ बांध लिया पहले ही। लो स्टेशन पर बैठे हुए हैं, अभी ट्रेन आने वाली है। सूगी बिल्कुल सूखी पड़ी है वो उरी ना वो। यूरी ना दोनों क्या डाल रखो। पत्थरन को ये सारा 26 जनवरी को आई में तो हुआ है। पेड़ देख पानी पीछे तो मरम्मत करवा रहे ऐसा यही था। तो गाइस देखिए, हम गए थे दिल्ली और अब जा रहे हैं पुराने स्टेशन। ट्रेन जा रही है यहाँ से पैदल स्टेशन के लिए जा रहे हैं हम। बहुत ज़्यादा गर्मी है, गर्मी में पागल हो रहे हैं बिल्कुल। स्पीड पकड़ ली लाली ने। ट्रेन पास से गुजर रही है, बिल्कुल हम ट्रेन के पास से गुजर रहे हैं, हम गुजर रहे हैं।
बरेली से भुज आला हजरत एक्सप्रेस, राया मुरादाबाद, गाजियाबाद, रेवाड़ी जंक्शन।